ये यार इसको अनबॉक्स करते हैं। मेड इन चाइना। इसका मैनुअल ये इसकी साइड है, एरियर साइड एडजस्ट कर सकते हैं यहाँ से। और ये इसकी फ्रंट साइड है। बैरल ये इसकी पैकेट्स है शरे जो इसमें डलते हैं। ये इसका ट्रिगर, ये लॉक, मेड इन चाइना LB 600 5.5 mm। अभी इसको चला के देखते हैं। लोड हमने कर ली और ये सेफ्टी आवाज़, ये धुआं नहीं कर रहा है इसमें से। ये पैलेट्स हैं, 100 पीस होते हैं इसमें। तकरीबन ये मिलती है 200 से 300 रुपये की मिलती है पाकिस्तान में। बेहतरीन कीमत इसकी इंतहाई मुनासिब होती है, इतनी महंगी नहीं है। तकरीबन 6000 या 7000 की अब होगी। मैंने ली थी तकरीबन ये 5000 6000 की ली थी ये। अभी भी इतनी होगी, ज़्यादा महंगी नहीं है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। आगे से आपको शिकार करके दिखाएंगे हम इससे शिकार कैसे करते हैं। इंतहाई तेज़ और बेहतरीन निशाना है इसका।